नमस्कार। आज मैं फिर आप सभी के सामने एक नया योगवाही अनुभूति योग लेकर प्रस्तुत हो रहा हूँ। पुराने से पुराने दमा के रोगी और पुराने से पुरानी खांसी के रोगी जो लाचार हैं, परेशान हैं, निराश हैं, दुखी हैं, सब इलाज कराकर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, निराश हो चुके हैं, उनके लिए मैं बहुत लाजवाब योगवाही अनुभूत नुस्खा लेकर प्रस्तुत हो रहा हूँ। जितने भी मेरे भाई बहन मेरे चैनल को लाइक करने वाले, मुझसे प्यार करने वाले मेरे दर्शक जो भी मेरा चैनल देख रहे हैं, मेरी बातों को बहुत गौर से सुनें, समझें, कापी पेंसिल लेकर मेरे बताए हुए नुस्खे को नोट करें, तैयार करें, इसका भरपूर लाभ उठाएं। बहुत ही गुप्त योगवाही नुस्खा बताने जा रहा हूं। तो आइए शुरू करते हैं। दमा के रोगी के लिए और पुराने से पुरानी खांसी के रोगी के लिए एक लाजवाब अचूक गुप्त नुस्खा, मेरे गुरु के बताया हुआ नुस्खा, बहुत ही कामयाब नुस्खा, लोगों को दुआएं लेने वाला नुस्खा, लोगों का भला करने वाला नुस्खा, लोगों का रोग समाप्त करने वाला नुस्खा आपके सामने मैं बता रहा हूँ। आप सभी लोग बहुत गौर से देखें, सुने, इसको नोट करें, तैयार करें, इसका फ़ायदा उठाएं, भरपूर फ़ायदा, भरपूर लाभ उठाएं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको लानी है मुलेठी 50 ग्राम। मुलेठी 50 ग्राम, इसको यष्टि मधु भी बोलते हैं, लिख लें आप, नोट कर लें। मुलेठी 50 ग्राम, बबूल का गोंद 50 ग्राम, बबूल का गोंद 50 ग्राम, अपामार्ग 50 ग्राम। अपामार्ग की जड़ मिल जाए तो वो भी बेहतर है, अपामार्ग के बीज मिल जाए वो भी बेहतर है। मुलेठी 50 ग्राम, बबूल का गोंद 50 ग्राम, अपामार्ग 50 ग्राम, कतीरा गोंद 50 ग्राम, काला वासा 50 ग्राम, तालिस पत्र 50 ग्राम, सोमलता 50 ग्राम, बेल की छाल 50 ग्राम, पुष्कर मूल 50 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम, पीपल छोटी 25 ग्राम, अनार का छिलका 50 ग्राम, काकड़ा सींगी 50 ग्राम, वन सलोचन 50 ग्राम। फिर मैं एक बार बोल रहा हूँ, गौर से सुने, इसको नोट कर लें। मुलेठी 50 ग्राम, बबूल का गोंद 50 ग्राम, अपामार्ग 50 ग्राम, अपामार्ग के बीज या अपामार्ग की जड़, उसे चिचिटा भी बोलते हैं। कतीरा गोंद 50 ग्राम, काला वासा 50 ग्राम, तालिस पत्र 50 ग्राम, सोमलता 50 ग्राम, बेल की छाल 50 ग्राम, पुष्कर मूल 50 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम, पीपल छोटी 25 ग्राम, अनार छिलका 50 ग्राम, काकड़ा सींगी 50 ग्राम, वन सलोचन 50 ग्राम। ये सारे सामान पंसारी के यहाँ से ले आएं, इसको कूट पीस कर कपट छन कर लें, इसका पाउडर बना लें। सुबह और शाम 5-5 ग्राम चूर्ण 1 चम्मच शहद में मिलाकर इसका सेवन करें। जड़ से नाश करने वाला योग मैंने बताया है उन बुजुर्गों के लिए जिनको खांसी से बहुत परेशानी है, दमे से परेशानी है, सांस फूलता हो,
ऊपर चढ़ने में, नीचे उतरने में, चलने में, उनके लिए ये एक रामबाण नुस्खा है। इसको अवश्य तैयार करें, इसका भरपूर फायदा उठाएं। इसका 3 महीने तक सेवन करना है। अब इसमें क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, इसका परहेज भी मैं बता रहा हूँ। इसका परहेज है बैंगन, खटाई, दही, मछली, अंडा, लाल मिर्च, और इसमें गर्म पानी बिल्कुल भी ना पिएं। इसमें गर्म पानी बिल्कुल भी ना पिएं। क्या खाना है? ताज़ा पानी खूब पिएं। इसमें आप मांस का सेवन कर सकते हैं। हरी सब्जियां खूब खाएं, सादा खाना ही खाएं। तो आप सभी को मैंने इतना ये लाजवाब नुस्खा बताया है, जड़ से रोग को समाप्त करने वाला नुस्खा बताया है। इसमें एक खास बात और मैं आपको बता दूं, सभी दर्शकों को बहुत गौर से सुन लें मेरी बात। ये नुस्खा मेरे गुरुदेव द्वारा बताया हुआ नुस्खा गुप्त योग है। इसका बहुत ही कारगर इसका असर है, बहुत ही कामयाब नुस्खा है। जो भी योगी इस योग को तैयार करें, वो रोगी तैयार करने के बाद इसको मंगलवार या शनिवार के दिन से ही प्रयोग करना शुरू करें। इसका आप चमत्कार देखें। 3 दिन के बाद से ये रोग को अपना असर दिखाना शुरू कर देगा और 3 महीने तक सेवन करें, रोग का जड़ से नाश कर देगा। आप सभी को मेरी एक विनती है, एक प्रार्थना है, आप सभी लोग मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, इस योग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। और जो भी कमेंट में कुछ बताना हो, बोलना हो, कितना भी असर हो रहा है इस दवाई का, इसका हमें बताएं। आप सभी को मेरी राम राम, जय श्री राम, जय श्री राम।